हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। देखिए दोस्तों, ये है हमारा एक हिडन वार्डरोब जो देखने में बिल्कुल सिंपल लगता है लेकिन अंदर से एकदम जादू है। जब आप इसके डोर ओपन करेंगे तब आपको मिलेगा एक एम्पल स्टोरेज, नीटली अरेंज ड्रॉर्स, स्टाइलिश शेल्फ और एक बेहतरीन ऑप्शन के साथ आपको हर चीज़ सेटअप में मिलेगी। जैसे कि देख सकते हैं आप, इसमें शेल्फ दिया गया है जिससे आप परफ्यूम बॉटल्स और आपकी एक्सेसरीज रख सकते हो। और इसमें एक स्पेशल ट्राउजर हैंगर जो बिल्कुल बाहर निकलता है। और इस रूम का इंटीरियर डिजाइन भी तो देखने लायक है, जैसे एक लग्जरी स्वीट।